केचवा का स्टेनलेस स्टील का मग। इससे 400 ml का आता है। इसमें 2 हैंडल दिए हुए हैं ताकि हम गर्म चीज़ को पकड़ सके इसे। आज हम इसका रिव्यू करने जा रहे हैं। पहले हम इसको चाय बना के देखते हैं इसमें बनती है। यहाँ पे केचवा का लोगो दिया हुआ है। स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। 400 ml इसका 400 ml तक ये इसमें ड्रिंक आ सकता है। हैंडल यहाँ से जुड़ा हुआ है। अब हम बनाते हैं इसमें चाय। पहले गैस स्टार्ट करते हैं।